दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल स्टडी विद थारा पटेल में। दोस्तों आप सभी को बता दें कि यहाँ आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम डेट को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आ चुकी है। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में उस पूरी अपडेट से अवगत कराने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। और साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे एक लाल कलर का बटन बना होगा जिसे दबाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में एक बेल आइकन बना होगा जिसे प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे नए वीडियो अपडेट्स आपको आसानी से प्राप्त हो सके। क्योंकि यहाँ हमारे चैनल के माध्यम से आपको रेलवे से संबंधित पल पल की अपडेट सबसे पहले प्रोवाइड की जाती हैं। तो दोस्तों चलिए पढ़ लेते हैं आरआरबी एनटीपीसी 2019 एग्ज़ाम डेट। इंतजार खत्म, आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम डेट इस दिन होगी जारी। आगे पढ़ लेते हैं। भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड एनटीपीसी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट पर जल्द जारी करेगा। एनटीपीसी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड जारी होने के बाद अभ्यर्थी ऑफिशियल वेबसाइट के अलावा रीजनल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकेंगे। भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड यानी कि आरआरबी की तरफ से एनटीपीसी पदों पर भर्ती के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर है। दरअसल भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड एनटीपीसी एग्ज़ाम की तारीखों का ऐलान जल्द करेगा। एनटीपीसी एग्ज़ाम डेट जारी होने के बाद अभ्यर्थी विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकेंगे। आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम डेट जारी करने के बाद विभाग द्वारा एग्ज़ाम डेट जारी किया जाएगा। अभ्यर्थियों को सलाह है कि वो विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट जो कि यहाँ पर दे रखी है इस पर समय समय पर चेक करते रहें ताकि महत्वपूर्ण सूचना छूटने ना पाए। रेलवे विभाग की अधीनस्थ सूत्रों की माने तो एनटीपीसी एग्ज़ाम डेट सितंबर के पहले सप्ताह या फिर दूसरे सप्ताह में एग्ज़ाम डेट जारी कर दी जाएगी और विभाग द्वारा CBT 1 एग्ज़ाम अक्टूबर में आयोजित किया जाएगा। हालांकि भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से एग्ज़ाम डेट को लेकर किसी भी निर्धारित तिथि का ऐलान नहीं किया गया है। दोस्तों यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है अब अक्टूबर में आयोजित किया जाएगा। सितंबर के पहले या दूसरे सप्ताह में आप लोगों के एग्ज़ाम की तिथि जारी कर दी जाएगी। उसके बाद आप लोगों के जो एडमिट कार्ड हैं वो जारी कर दिए जाएंगे। चलिए आप लोगों को बता देते हैं कि आप लोगों को अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए अभ्यर्थी सबसे पहले विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं। आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर एडमिट कार्ड लिंक पर क्लिक करें, अपना रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ इंटर कर सबमिट करें। उसके बाद आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड आपके सामने होगा। आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम एडमिट कार्ड की एक प्रति डाउनलोड कर अपने पास रख लें क्योंकि भविष्य में इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों ऐसे आप लोगों को अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। और यहाँ पर बता दिया गया है कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो अक्टूबर में आयोजित किया जा सकता है। सितंबर के पहले या दूसरे सप्ताह में आप लोगों के एग्ज़ाम की डेट जारी की जाएगी। तो दोस्तों यही अपडेट थी फिलहाल आज के इस वीडियो में। इस तरह ही आगे की अपडेट्स के लिए हमसे जुड़े रहें, बने रहें हमारे चैनल से। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।